मुशर्रफ साहब ने जब कालाबाग डैम बनाने का ऐलान किया और उसके लिए वो वर्दी पहन के सिंध भी गए और उन्होंने अंदरूनी सिंध खिताब भी किया और खिताब करने के बाद उसको मजीद कंट्रोवर्शियल बनाया उन्होंने अपनी नाहली के बायस। तो वो खिताब करके वहां से वापस भी आए। तो उस वक्त जो था, जब वो सिंध के सियासतदानों को कायल नहीं कर सके तो वो जो फंड्स रखे हुए थे या फंड्स हमें इंटरनेशनली मिले थे, उसके लिए एक ड्रामा किया गया पीपल्स पार्टी की इमामत के अंदर के छोटे डैम बना लिए जाए। आज हमारे दोस्त मुमताज भट्टी साहब ने ये खबर दी है कि 80 के करीब छोटे डैम पोठोहार के इलाके में बनाए गए। कभी एक बह गया, कभी दो बह गए, कभी तीन बह गए, होते रहे। आज वो सारे के सारे खत्म हो गए, बह गए।